देशर श्रेष्ठ बैडमिंटन खिलाड़ी तथा ओलंपिक रे रौप्य पदक हासिल करिथिबा पीवी सिंधु आज बेंगालुरु रे अनुष्ठित हेउथिबा एरो इंडिया एयर शो रे अंशग्रहण करिसेंती। पीवी सिंधु नील रंगर पोशाक पिंधि विमान उड़ान रे शामिल होइथिले। बैडमिंटन रे देश पई सुनाम आनिथिबा सिंधु महिला दिवस अवसर रे तेजस रो सहयोगी पायलट भाबे अंशग्रहण करिवे बोली पूर्वरु घोषणा होइतिला। फाइटर जेट चलाइबारे पीवी सिंधु हेउछंती प्रथम भारतीय महिला।